प्रेम क्या है? 2.5 अक्षर का एक शब्द करोड़ों अक्षर मिलकर भी जिसका भेद खोल नहीं पाते। कभी कोई अनपढ़ कबीरा प्रेम का मर्म यूं ही जान लेता है और कभी बड़े बड़े ज्ञानी इसे तर्क के तराजू में तोल नहीं पाते। प्रेम वो है जिसे काल की ज्वाला जला नहीं सकती, भय की भट्टी गला नहीं सकती। प्रेम वो है जो सांसों के साथ टूटता नहीं और प्राणों के साथ छूटता नहीं। प्रेम इतना कोमल है कि फूल अपनी पंखुड़ियों पे इतराना छोड़ दे और इतना कठोर कि चट्टानों का घमंड तोड़ दे। कुछ ऐसा ही प्रेम सती को शिव से हो गया था। सती कौन? सूरज में ऐसी ज्योत कहां जो आभा उसके अंदर थी, कविताएं भी कह न सके वो इतनी ज्यादा सुंदर थी। और शिव कौन? जटाओं में भगीरथी का है प्रवाह अनवरत, गले में लंबे लंबे सर्प शोभते हैं हार से, डमट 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 है डमरू नाद गूंजता कि नृत्य तांडवी बहे है शिव के तार तार से। मन वो पहेली है जिसे आज तक कोई बूझ नहीं पाया। जो अपने जैसा हो मन कभी उससे लगन नहीं लगाता है, जो एकदम अलग हो जाके उसी से जुड़ जाता है। प्यार होता है सफेद और काले के बीच, अंधेरे और उजाले के बीच, दिन को रात से, सूरज को चांद से, पानी को पत्थर से, नदिया को कंकर से। प्यार हो गया महलों वाली सती को मरघट वाले शंकर से। हाय हाय क्या बात है, क्या बात है। ऐसा प्यार कि नेह की धारा किनारे तोड़ के बहने लगी। सती के मन मंदिर में एक बार शिव विराजे तो किसी और प्रतिमा के लिए स्थान न रहा। मन ही मन सती ने कह दिया अपने शिव से, मेरा प्रेम अनछुआ है, मेरी प्रीत है कुंवारी, किसी और को न दूंगी वो जगह जो है तुम्हारी। जिस प्रेम का विरोध ना हो वो कभी अमर प्रेम नहीं बन पाता। शिव सती के प्यार को अमर होना था, शायद इसीलिए भावनाओं की शीतल हवाओं से बाधाओं के पर्वत आ टकराए। सती के पिता राजा दक्ष, उन्होंने स्पष्ट कह दिया, जिसे जन्म दिया अपने हाथों से उसके प्राण ले लूंगा, पर अपनी बेटी एक बंजारे को नहीं दूंगा। तुझे शिव को भूलना ही होगा सती। सती ने तड़प के कहा, कैसे भूलूं, किस तरह भूलूं? तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मेरे बस में है, मैं उसे कैसे भुला दूं जो मेरी नस नस में है। दक्ष ने याद दिलाया, कहां ये महलों के भोग विलास, कहां वो बर्फ से ढका हुआ कैलाश, कहां अनगिनत दासियां और दास, और कहां वैभव से वैराग, सुखों से सन्यास। मैं अपनी ही बेटी को ये यातना भरा जीवन कैसे दे दूं? सती ने हाथ जोड़कर कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए पिताजी, मैं नाम जपूं मेरे प्रियतम का, इतना अधिकार मुझे दे दो। सब धन माटी है मेरे लिए, बाबा मेरा प्यार मुझे दे दो। सूरज सितारों के रोके और प्यार दीवारों के रोके कभी रुका है? सती ने छोड़ दिए अपने महल दुमहले और जा पहुंची अपने शिव के पास। जीत लिया उन्होंने शिव को अपने प्रेम और भक्ति भाव से। शिव जो एक तपस्वी की तरह एकांतवास कर रहे थे, उनके जीवन में अचानक मधुमास आ गया। विषपान करने वाले महादेव ने पहली बार प्रेम का अमृत पान किया। दिन महीने गुजरते रहे, शिव और सती प्रेम के समुद्र में डूबते उभरते रहे। एक दिन सती क्या देखती हैं? शिव अनगिनत फूल लिए द्वार पर खड़े हैं। कौन कौन से फूल? कचनार, चमेली, नीलकमल, बेला, चंपा और चौरंगा, बनफूल, मालती, सूर्यमुखी, गेंदा, गुड़हल और नौरंगा, नरगिस, नलिनी, रजनी गंधा, लाला, जूही और मौलसिरी, जल तरंग, कुमुदनी, छुई मुई, मोतिया, मोगरा और चंद्रगिरी। आकाश के नीले मुखड़े पर चिंता के भाव उभर आए, मेरे पास कहां इतने तारे, शिव जितने फूल उठा लाए।
शिव ने अपने हाथों सती का श्रृंगार किया और सती ये सोच के मुस्कुराती रहीं, तुम ही मेरे सपनों का सूर्योदय, तुम ही मेरे चंद्रमा, तुम ही मेरी रात हो, मुझे क्या चाहिए मेरे प्रियतम अगर तुम साथ हो। एकांतवासी आदि योगी निर्गुण निराकार शिव को उनका प्रेम मिल गया। पूरी सृष्टि खुशी से झूम उठी, डाल डाल लचक रही थी, फूल फूल गा रहा था। सारा ब्रह्मांड शिव और सती के महामिलन का उत्सव मना रहा था। एक दिन सती को सूचना मिली कि उनके पिता राजा दक्ष बहुत बड़े यज्ञ का आयोजन कर रहे हैं। देवी देवता यक्ष गंधर्व ऋषि मुनि सबको बुलाया गया है, बस शिव और सती को नहीं बुलाया। सती ने सोचा पिता हैं, रूठे हुए हैं, जाके मना लेती हूं। आखिर मैं हूं तो उनके कलेजे का टुकड़ा ही, कब तक मुझसे रूठे रहेंगे। सती आ गई दक्ष के महल बिना बुलाए। दक्ष ने उनको देखा तो बेटी का स्वागत बाहें खोल कर नहीं, गले लगा कर नहीं, तानों के तीर चलाकर किया। क्या हुआ, उस बंजारे ने तुझे छोड़ दिया या कैलाश के कष्टों से घबरा के तू स्वयं पिता के महलों में वापस आ गई? अब पता चला वो कोई महायोगी नहीं, सिर्फ एक भिक्षु है, डमरू बजाने वाला एक मदारी। सती से शिव का तिरस्कार सहन नहीं हुआ, उनकी आत्मा रो पड़ी। वेदना इतनी बढ़ी कि जीवन ही व्यर्थ लगने लगा। सामने यज्ञ का हवन कुंड था, उसमें दहकती हुई अग्नि थी। सती ने शिव को स्मरण किया और कूद पड़ी धधकती हुई ज्वाला में। शिव का प्रेम स्वाहा हो गया, उनकी शक्ति चली गई। अर्धनारीश्वर सचमुच अधूरे हो गए। ये अधूरापन उस विष से ज्यादा भयावह था जो शिव ने अपने गले में रोक रखा था। विरह वेदना से विक्षिप्त हो गए शिव, उठा लिया सती का शव अपने हाथों पर और बन गए भोलेनाथ से महारुद्र। चटक गए हिमालय के पाषाण, पिघल गई हिमालय की बर्फ, तीनों लोग सूखे पत्ते की तरह थर्रा उठे। आज शिव नहीं, साक्षात ओंकार प्रलय तांडव कर रहा था। मेरा प्रेम मुझसे छिन गया, आज तो ज्वालामुखी है क्रोध मेरा। मरघटों का देवता हूं, शिव हूं मैं, आज देखेगा जगत प्रतिशोध मेरा। प्रार्थना करना कि जब तक सृष्टि है टूट के कोई न रोए प्यार में। रक्त टपका यदि प्रणय की आंख से तो प्रलय होगी सकल संसार में। खोलता हूं तीसरा मैं नेत्र अपना, मृत्यु तांडव होगा अब सर्वस्व पर। कंठ में जो रोक रखा है युगों से, विष उगल दूंगा वो पूरे विश्व पर। तोड़ दूंगा तारिकाएं मैं गगन की और धरा का घूमना भी रोक दूंगा। जिस अगन में जल गई तुम आज प्रियतम, मैं उसी अग्नि में ये जग झोंक दूंगा। प्रेम से बिछोड़ा ये ऐसा दर्द है जिसने मनुष्य तो क्या देवताओं को भी नहीं छोड़ा। शिव जिस पीड़ा से गुजर रहे थे उसका अंदाजा या तो वो मधुबन लगा सकता था जो भरी बहार में उजड़ गया हो, या वो आकाश जिसका चांद हमेशा के लिए बिछड़ गया हो। शिव की पीड़ा वो सूर्य समझ सकता था जिसकी किरण खो गई हो, या फिर वो धरा जो अपना संतुलन खो के बावली हो गई हो। चांद सूरज तड़प उठे, नदी सागर तड़प उठे, गगन के मेघ तड़प उठे, मरुथल की मिट्टी तड़प उठी, शिव की तड़प में सारी सृष्टि तड़प उठी। सती को खोकर शिव का मोह भंग हो गया। वो कैलाश लौटे और महासमाधि में चले गए। लेकिन उस दिन दक्ष के हवन कुंड में वहां सिर्फ सती का शरीर जला था, उनका प्रेम नहीं। शिव को एक मौन संदेशा भेजा था सती ने, मैं छोड़ रही हूं प्राण पिया, जाती हूं तेरी कसम लेकर। इस बार तो प्यार अधूरा रहा, लौटूंगी अगला जन्म लेकर। 107 बार सती ने जन्म लिया शिव तक पहुंचने के लिए, उनकी महासमाधि को तोड़ने के लिए। 107 जन्मों तक उनका प्रेम शिव की प्रतीक्षा करता रहा। 108वें जन्म में सती पर्वतराज हिमालय की पुत्री
पार्वती बनकर जन्मी और हमेशा हमेशा के लिए अपने शिव की हो गई। वाह वाह वाह। आज बड़ा शुभ दिन है। शिव जी की बारात निकलने वाली है पार्वती को ब्याहने के लिए। बाराती कौन कौन है जानते हैं? देवी, देवता, यक्ष, किन्नर, सांप, बिच्छू, भूत, प्रेत, डाकिनी, शापिनी, राक्षस, बेताल, घोड़े, हाथी। अरे आप किसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं? बोलिए बम बम भोले और बन जाइए शिव के बाराती। शिव और पार्वती मिलके हमेशा हमेशा के लिए एक हो गए। प्रेम ने अपना शिखर छू लिया और इसी प्रेम से जन्मे सुख करता, दुख हरता, एकदंत, दयावंत, वक्रतुंड, महाकाय, प्रथम पूज्य श्री गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता